Om Shanti and welcome to this lovely afternoon at Gyan Sarovar. We are cooking outdoors. Beautiful afternoon. Not a single bit of wind. The leaves are just swaying slightly off and on intermittently. But dekha jaye to ekdam perfect day hai. Aur aaj mujhe pata nahi main kya kar raha hu. Meaning, we've got all these beautiful ingredients. और सभी इम्प्रॉम्प्टू हो रहा है कि ये इंग्रेडिएंट्स तो मैंने निकाले फ्रिज से और सोचने लगा क्या करूं। फिर मुझे याद आया इन हर लास्ट विजिट सिस्टर शिवानी जी व्हेन शी केम टू सिडनी देयर वाज एन वीआईपी इवेंट व्हिच आई वाज इंस्ट्रूमेंटल इन हेल्पिंग आउट विद. तो सिस्टर शिवानी आस्क्ड मी, राज भाई, हूज कुकिंग फॉर द इवेंट दिस आफ्टरनून. सो इम्पल्सिवली आई सेड, we have a very good team and don't worry about it. We're going to pull this together. So, unhone kaha, no, Raj bhai, leave it to God. Let God do the cooking and you just relax. So, I was so astounded by this statement ki God do the cooking or hum relax karein. So, but instantly I felt carefree. Aur uske baad, aise events hote rahe hain ki, you know, everybody just worked in harmony like a team and everything was, you know, happening precisely to the time we wanted it to happen. Or end result was so good. Sare logon ne, guests ne, they gave us a very good feedback and said the food was very good. Some even took the printout of the menus as a souvenir. So anyways, today, because I was not sure what I'm doing, aaj maine wahi theory, I'm going to reuse that theory. I'm going to leave everything to God. आप जो भी बनवाना है बनवाइए और मैं बस मेरे हाथ, you know, I'll help out with the cooking. So tell me what to do. I've got all these ingredients. मैंने सब कुछ लाया हुआ है यहाँ पे और हमारे पास है tofu puffs, some broccoli, some cauliflower, some mushrooms, जो कि बटन मशरूम्स हैं. टमाटर, क्यूकम्बर भी थे, भिंडी थी, ओकरा एज इट्स कॉल्ड इन जापान एंड लेडी फिंगर्स इन सम कॉमनवेल्थ कंट्रीज. इसमें है पाम शुगर, वी गॉट सम रेड बनाना कैप्सिकम और सम चिलीज, बिट ऑफ जिंजर, केचप मानीस, सम चिली पाउडर, सेसमी सीड, सोया सॉस, ऑयल. तो मैंने सारा किचन यहाँ पे उठा के ले आऊ. ऑब्वियसली फर्स्ट स्टेप, लेट्स स्टार्ट विद हीटिंग अप द पैन. सो अब हीटिंग अप द पैन, ऑब्वियसली कुछ भी बनाते दो, थोड़ा बहुत जिंजर तो काटते ही हैं स्टार्टिंग में तड़के के लिए. सो आई स्टार्ट विद द जिंजर. यू डोंट हैव टू रियली चॉप लाइक मी, यू कैन ऑल्सो पुट इट इन द मशीन, बट टूडे आई जस्ट वॉन्ट टू you know, go with the flow. मैंने कुछ भी वैसे preparation किया नहीं है, लेकिन जो भी था किचन में मैं उठा के ले आया हूँ और let's see what we can do. हाँ, but one hero ingredient I think will be today's hero ingredient is peanut butter. A peanut butter, you can either make it in the blender with roasted peanuts or you can buy ready-made peanut butter. You can also buy crunchy. This is smooth, but you can also buy crunchy peanut butter. So let's start with thoda sa ginger, and I'm just going to relax, and whatever comes out of this dish, we'll call it in the end. We'll give it a name. So ye jo peanut butter hai, isko aap salted peanut lekar blender mein bana sakte hain, aur aap buy bhi kar sakte hain. Aap thoda sa crunchy bhi rakh sakte hain, like, you know, you can make crunchy peanut butter, wo bhi bana sakte hain. थोड़ा बहुत एफर्ट है, लेकिन इट्स वर्थ इट. अदरवाइज यू कैन बाय, इट्स एक्सपेंसिव ऑफ कोर्स, तो घर पे आप आराम से बना सकते हैं. जस्ट हैव टू रोस्ट द पीनट्स, थोड़ा सा वार्म हो गया ना, लूक वार्म, तो उसको ब्लेंडर में डालकर आप बना दीजिए. नॉट द चटनी ग्राइंडर, द ब्लेंडर जिसमें आप सॉर्ट ऑफ ग्राइंडिंग कर रहे हैं. नॉट इवन द ब्लेंडर, जिसमें शेक्स बनाते हैं उसमें भी नहीं, वो जो बीच वाला होता है ना, नॉट द चटनी ग्राइंडर, वो बीच वाला होता है उसमें बनाइए. सो जिसमें नट्स वगैरह, कैश्यू नट्स, ये वो पेस्ट बना देना दैट वे. सो मैंने ये तो कर लिया है जिंजर चॉप, अब क्या करना है.
कुछ आ रहा है आइडियाज? टीम आप बताइए कुछ क्या बनाया जाए. ओके आई थिंक आई एम गॉट अनदर टचिंग. लेट्स स्टार्ट विथ सम ऑयल. और आई मे नॉट यूज एवरी इंग्रीडियंट, आई माइट यूज ऑल इंग्रीडियंट्स, आई डोंट नो येट. देखते गुड सीजनिंग वेरी गुड. सो ये हो रहा हमारा जिंजर, वेरी नाइस. अब क्या करूं. चलो आई स्टार्ट विद द पीनट सॉस, पीनट बटर. ये है करीब 4 स्पून्स और 1 कप. ब्यूटीफुल. अब इसको ठंडा किया जाए. Now I do have with me instead of water, pure whites का pure stock, magic stock. Magic stock बनाने के लिए हमने लिया है premeditated water. गाजर, celery, धनिया, cabbage, cauliflower, टमाटर, अदरक, तेज पत्ता, peppercorns. ये डालकर हम इसको अभी उबाल पे लाते हैं. ये उबाल पे आ चुका है, इसकी थोड़ी इंप्यूरिटीज जो है जैसे ये झाग है वो निकालनी है. इसको अब हम ढकेंगे और धीमे आंच पर करीब 1 घंटा पकने देंगे. अभी इसको बस स्ट्रेन करना है और ये हमारा मैजिक स्टॉक तैयार, जो ऐसे आपको दिखेगा. पानी तो मैं कभी यूज ही नहीं करता हूं कुकिंग में. सो खुशबू तो अच्छी आ रही. सो नाइसली हम थोड़ा सा चिली पाउडर भी ऐड करते हैं. और धीरे धीरे इसको सॉस बनाते हैं. स्पैचुला बड़ा काम में आता है, यू नो, इट क्लीन्स द यूटेंसिल फ्रॉम इनसाइड आराम से. और अब काम कर रहा हूं मैं गुठलियों पर. अब इसकी गुठलियां भी निकल गई. मुझे थोड़ा सा ये हो रहा था कि मैं गुठलियां कैसे निकालूंगा, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन अब तो मेहनत भी कम हो गई. सो हियर आई एम नाउ, आई एम पुटिंग द टेम्परेचर वेरी लो सो दैट वी कैन स्टार्ट कुकिंग सम ऑफ द वेजिटेबल्स. बहुत बड़ी बढ़िया खुशबू आ रही, बट आई जस्ट वॉन्टेड टू स्टार्ट गेटिंग एक्साइटेड नाउ. वेरी गुड. तो अभी थोड़ा सा कैरेट्स डाला जाए. Because carrot takes the longest to cook, so abhi I don't really need this whisk, so I will keep on working like this. Gajar ko, beautiful. Thoradar. You know this magic stock is doing wonders. Sabhi log mujhe keh rahe hain ki aap logon ke khane mein vibrations hi pata lag raha hai ki isme thoda sa jadoo hai. Not boasting, but it's really working. So, okay, क्या किया जाए? Cauliflower? Why not? Little bit of cauliflower. I may not use everything, just depending on how much I feel like. Today is just go with the flow. Just leave it everything. Leave all your burden to God. That's it. और आज mood भी बहुत बढ़िया है. So you know, I just feel like. Having faith in all the teachings that I'm learning in Brahma Kumari's institution, I want to try out everything, experiment, and anubhuti bhi hoti hai. So I want to do all that. Dekho, already is looking so good. I just can't believe it. Chalo. Oh yeah, bhindi bhi hai na. To bhindi, maine
ऐसे पेंसिल जैसे काटी है, एक रखी है सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि आई डोंट वॉन्ट द स्टिकीनेस टू कम आउट, तो और फ्राई भी नहीं करनी है, तो ये लो, ये इसका बस ऊपर से छिलका निकाल दिया. एंड दिस इज हाउ यू यूज दीज बेबी भिंडीज और बेबी ओकरास. ओके, सो थोड़ा सा भिंडी भी डालते हैं. लवली लवली जबली. अब देखो सा दैट कलर इज ऑल्सो. नाउ आई माइट यूज दैट केचप मानिस. इट्स द इंडोनेशियन केचप फ्रॉम सोया सॉस, थिक कैरामलाइज सोया सॉस. आप घर पे भी बना सकते हैं अगर गूगल करके एक्सपेरिमेंट करे. थोड़ा कैरामलाइज शुगर करना पड़ता है, उसमें थोड़ा सा जिंजर पकाना पड़ता है, सोया सॉस ऐड करना पड़ता है, डार्क सोया सॉस ऐड करना पड़ता है, थिकन करना पड़ता है, मतलब छानना पड़ता है. सो ये बॉटल में ही मिलता है, कौन करेगा वो सब, है ना. ब्यूटिफुल. अब मुझे डिश का धीरे धीरे नाम भी फॉर्म हो रहा है मन में. साटे सॉस. साटे सॉस तक सुना होगा आपने. पीनट साटे सॉस, ऑफ कोर्स यू हर्ड. तो सबको पता है पीनट साटे सॉस क्या होता है, इंडोनेशियन मलेशियन. ये लो, ब्यूटिफुल, ये भी यूज हो गया. स्वाद पे स्वाद ऐड हो रहा है, स्वाद पे स्वाद ऐड हो रहा है. वंडरफुल. मशरूम्स, वंडरफुल. थोड़ा सा अभी इसमें कोकोनट मिल्क. सो ये है मेरे पास करीब 400 ml. I'm not you're going to use all that, maybe 100 ml. Coconut cream, jisme haan ji cholesterol hai, lekin good cholesterol. So, better than cream. And happy vegans as well. Coconut milk helps you to electrolyte the balance of the body or acidity bhi. You know, kuch bhi spicy khao to coconut helps to sort of put that lining, aapko, you know, jalan nahi ho paaye. So it helps you with the spicy food as well. Kitna acha lagta hai na? I'm creating this snowy mixture out of this hard rock, palm sugar. Little effort, lekin maza aa raha hai, mera vibrations going in there. Mazay ki vibrations aa rahi hai. Khana khane wale ko bhi maza hi aane wala hai. Aapne शायद मेरी हिंदी को क्रिटिसाइज तो किया होगा, थोड़ा बहुत प्रोनंसिएशन तो गलत है, लेकिन एज लॉन्ग एज वी आर कम्युनिकेटिंग वेल, दैट्स द मेन थिंग ऑन प्योर बाइट्स. ब्यूटिफुल. केचप मनीस डल गया, थोड़ा सा सॉल्ट भी डाल दे. वेरी गुड. अब बारी है टोफू की. ये टोफू पफ्स जो होते हैं वो जनरली इंडोनेशियन और मलेशियन सूपी डिश में जाते हैं, जैसे लाक्सा एंड ऑल दैट. तो आप अगर मैं काट के आपको दिखाऊं तो ऐसे स्पंजी होते. आई नो यू आर गेटिंग आइडियाज. दही बल्ला बनाना चाहते हो? नो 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 नो, यू हैव टू मेक दही बल्लास एंड सोक देम, स्क्वीज देम एंड मेक देम. डोंट यूज दिस, नो शॉर्टकट्स. ओके, वेरी गुड. दिस इज गोइंग टू सोक अप ऑल दैट peanut sauce. Beautiful. I think a little more. Kya khayal hai? Eh? Very good. Here we go. Pyaar se milate hain. Very nice. Now I don't want to make it any more creamy. Huh? Coconut to hai. लेकिन थोड़ा सा आई वॉन्ट मेक इट अ बिट मोर. आप डोंट फील लेफ्ट आउट, आई एम गोना पुट यू एज वेल इन द एंड. थोड़ा सा ब्रोकली को भी, हेल्दी, क्लोरोफिल, कैंसर प्रिवेंटिव, ऑल द गुडीज. दिस इज गुड स्टफ, वेरी नाइस. थोड़ा सा
just for a little bit of extra color, you know. Red capsicum nahi hai to kya hua? Banana, red chili, capsicum to milte hain, badi badi jaise ki chili. But this is not good for you, or seeds. Get rid of it and you won't have any problems. आपको लगता होगा ये शेफ लोग ज्यादा ही कुछ काटा कटी करते हैं, वेस्ट करते हैं. नो, साइंस होता है. चलो ये भी डल गया. ब्यूटिफुल. आई एम जस्ट वेटिंग टू ईट दिस. टेस्ट दिस फर्स्ट. लाइट सोया सॉस भी डाल दिया. सो समटाइम्स इट्स नॉट ऑल अबाउट इंस्ट्रक्शन एंड फॉलोइंग टू द यू नो टू द बोन. यू हैव टू फॉलो योर इंस्टिंक्ट एज वेल. अगर आप यू नो बेफिक्र हैं, जैसे आज मैं हूं, सब छोड़ दिया है उन पे, तो जस्ट गो बाय यू नो इंस्टिंक्ट. क्या करना चाहिए? दिल से. दिल जो है ना, ज्यादा दिमाग नहीं चलाना. दिमाग दर्द करता है, टेंशन हो जाती है और चिड़चिड़ाहट हो जाती है. तो यू जस्ट गो बाय द इंस्टिंक्ट, गो बाय द फ्लो एंड कुक्ड इन अ रिलैक्स्ड वे. देखो कितना बढ़िया हो रहा है. जस्ट राइट कंसिस्टेंसी ऑफ दैट सॉस, नॉट टू थिक, नॉट टू ग्लगी, जस्ट ब्यूटिफुल, जस्ट परफेक्ट. तो अभी आई थिंक आई एडेड एवरीथिंग एक्सेप्ट दिस व्हाइट पेपर हियर लिटिल बिट, बिकॉज आई हैव गॉट इट. आई एम गोइंग टू डू इट एंड see how beautiful it looks. So this is our Indonesian tofu and vegetables with peanut satay sauce, and we'll serve that with steamed rice. Abhi plating kariye, kahin jaiyega nahi. So here we go, mold of rice, beautiful. Always portioning rice is a good idea, taki you know people, it looks good, people don't overeat. General portion is about 100 grams. You really don't need. आजकल के जमाने में कंप्यूटर के सामने बैठ के आधा टाइम काम करते हैं. You really don't need. Well, if you need, please go ahead. But portioning is a very good cost. Everything is, you know, structured then. People don't overeat. The cost is, you know, what cost is being invested for the rice. अब इसमें दिस लुक्स गुड हियर. नाउ लेट्स टेक द रीकैप ऑफ इंडोनेशियन वेजिटेबल्स इन पीनट साटे सॉस. द इंग्रेडिएंट्स आर 1 कप कैरेट बैटन्स, 1 कप टोफू पफ्स कट इन हाफ्स, 100 ml कोकोनट क्रीम, 1/2 कप ब्रोकली फ्लोरेट्स, 2 slices tomato for salad, 2 slices cucumber for salad, 1 cup cauliflower florets, 2 tablespoon light soy sauce, 2 tablespoons oil, 1 cup button mushroom thickly sliced, 1/2 cup whole baby okra trimmed, 1/3 cup red banana pepper strips, 1 tablespoon shaved palm sugar, 1 cup peanut butter, 1 tablespoon chopped ginger, 2 flat teaspoon mild red chili powder, 2 tablespoon ketchup manis, ground white pepper as desired, salt for taste, red and green chili for garnish, 800 ml Pure Bite magic stock. Now let's understand the procedure. Season a pan for a minute, add oil, chopped ginger and fry for a minute. Add 1 cup peanut butter and cook, adding 1/2 of magic stock. Add chili powder and stir for a minute. Remove lumps or gudliya using a whisk. Add carrots and add more magic stock gradually and keep stirring on medium heat. Add cauliflower and stir for a minute. Add baby okra, ketchup manis, mushrooms, coconut milk, palm sugar, salt, add tofu puffs and add magic stock gradually and keep stirring on medium heat. Add broccoli, red banana pepper, soy sauce and white pepper and cook for a minute. Serve in a plate with a portion of cooked rice. Your vegetables in Indonesian peanut satay sauce are ready.
सो इफ यू आर वंडरिंग कि मैं ग्लव्स क्यों अभी पहन रहा हूँ, खाना कुक हो चुका है, मैं फूड हैंडल कर रहा हूँ, सो आई वॉन्ट टू यूज ग्लव्स बिकॉज आई एम यूजिंग पिकिंग अप द सैलड एंड ऑल दैट. इंडोनेशियन फूड के साथ हमेशा सैलड दे लाइक क्यूकम्बर, टमाटो, सिंपल थोड़ा सा चिलीज जैसे मैंने यहाँ काटी हुई है, दैट्स ऑल दे वॉन्ट. सो मे बी वन लाइम वेज, दैट्स ऑल दे वॉन्ट विद वाइट राइस. तो अब दैट्स वाई आई वॉज वेयरिंग ग्लव्स बिकॉज it's a good practice, standard catering practice, ki food which is not going to come in contact with heat and kill the bacteria, you should be, food handlers should be wearing surgical gloves. Aur hum wahi kar rahe hain, abhi Parmatma ko khana swikar karne bhog laga rahe hain. Toh let's meditate in silence aur apne kalpana mein offer kijiye, jo एक इसे विजुलाइज कीजिए जिसे परमात्मा लाइट बिल्कुल और उसकी किरणें खाने पे गिर रही है और फिर एक मिनट के बाद फिर वो खाना हम इसमें मिलाकर इसे भी पावर अप कर देते हैं. ठीक है, चलिए. ओम शांति. तो मन भी शांत हो गया खाने के लिए. दैट्स द बेस्ट थिंग. पहले एक मिनट मेडिटेट करो, योर डाइजेशन विल बी गुड. यू ईट इन साइलेंस एंड वेल इफ यू हैव टू टॉक, टॉक अबाउट पॉजिटिव थिंग जो फैमिली के साथ इफ यू वांट टू हैव अ यूनाइटेड मील. तो ये खाना अब हम इसमें मिक्स कर. बिल्कुल एज पावरफुल, बिल्कुल पूरा खाना पावरफुल हो जाता है. होली फूड प्रसाद हो गया ये, अब सबको खिलाते हैं. आपको अगर ये खाना मिले रेस्टोरेंट में या एयरलाइन में तो उजीड नहीं, आपको ऐसा खाना मिलेगा ही नहीं क्योंकि इतनी शाइन जो है ना वो घर पे ही वो आती है. योर वाइब्रेशन, घर पे खाना बनाइए, प्यार से खाना बनाइए और ये जो चमक है ना, ये ग्लॉस, ये सिर्फ घर पे आएगा क्योंकि ये वाइब्रेशन, योर एंथुजियाज्म, योर जील, तुम्हारा प्यार. इफ यू आर कुकिंग फॉर गॉड, लुक द होली वाइब्रेशन. आई कैन जस्ट फील द वाइब्रेशन, इट्स सो पावरफुल. द फूड इज लुकिंग एट मी, गिविंग मी दृष्टि. इसके साथ विद दिस लाइन I take your leave. Until the next episode, Om Shanti.